मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड है जो कि श्री कमल मोबाइल एंड मोर है, और मैंने वहीं से परचेस किया रेनो का 13। तो मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा और काफ़ी अच्छा इनका बिहेव वगैरह है। तो मैं काफ़ी बार फ़ोन परचेस कर चुका हूँ यहाँ पे श्री कमल मोबाइल एंड मोर पे। तो अभी मैं रेनो 13 परचेस किया है और मैं कर रहा हूँ अनबॉक्सिंग। आप देख सकते हैं मैंने फ़ोन को रैपिंग कर रहा हूँ, और मेरा जो फेवरेट कलर था ब्लू कलर वो स्टॉक अब उपलब्ध करवा दिए हैं, और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। तो थैंक यू फॉर